हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे एक और न्यू अमेजिंग वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी एंड्रॉयड मोबाइल में आईफोन वाली रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल वे में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के एंड तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको कुछ कहना हो बताना हो या किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट में जरूर बताइए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इसके लिए आपको सबसे पहले जाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस टाइप का एक लिंक मिलेगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये आपको ऐसे पेज पे डायरेक्ट करा देगा। यहाँ पे काउंटिंग चल रही होगी, मतलब थोड़ी देर का टाइमर चल रहा होगा। तो जैसे ये टाइमर खत्म हो जाता है आपको यहाँ पे गेट लिंक पे क्लिक कर देना है। गेट लिंक पे क्लिक करने के बाद ये आपको किसी दूसरे पेज पे हो सकता है कि रिडायरेक्ट करा दे, बट आपको कुछ नहीं करना, आपको वहाँ से बैक कर देना है। जैसे आप वहाँ से बैक कर देंगे तो ये दोबारा आपको इसी पेज पे डायरेक्ट करा देगा। जैसे आप इस पेज पे आ जाएं तो आपको दोबारा गेट लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे आप दोबारा गेट लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप उस वाले पेज पे पहुंच जाएंगे जहां से आपको वो रिंगटोन का लिंक डाउनलोड करनी है। तो जैसे आप इस वाले पेज पे पहुंच जाओ तो आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा रिंगटोन को। रिंगटोन जैसे डाउनलोड हो जाए वैसे आपको रिंगटोन जैसे डाउनलोड हो जाए फिर आपको जाना है अपनी सेटिंग्स में जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक कर देना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे 4 ऑप्शन दिख रहे होंगे। अगर आपको 4 ऑप्शन ना दिखें तो आपको एक ऑप्शन तो ज़रूर दिखेगा, रिंगटोन वाला। जैसे आप रिंगटोन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज खुल जाएगा। इस टाइप का पेज में सबसे ऊपर आप देखिए यहाँ पे लिखा है सेलेक्ट फ्रॉम फाइल, तो आप यहाँ क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ़ोन में जितने भी सॉन्ग्स, म्यूजिक, ऑडियो जो भी है आ जाएगा। तो इसमें आपको वो वाला जो आईफोन की रिंगटोन थी उसको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप उसको सेलेक्ट करेंगे तो आपके फ़ोन में आईफोन वाली रिंगटोन सेट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने आईफोन की रिंगटोन पे क्लिक कर लिया है। अब चलिए मैं बैक आ जाता हूँ और अपने दूसरे फ़ोन से इस वाले फ़ोन पे कॉल करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। आप खुद ही सुन लीजिएगा कि वो जो आईफोन वाली रिंगटोन है वही इस फ़ोन पर सेट हो चुकी है। तो चलिए मैं दूसरे फ़ोन से जल्दी से अपने इस वाले फ़ोन पर कॉल कर लेता हूँ। तो फ्रेंड, जैसे कि आप लोगों ने सुना कि इस वाले फ़ोन पे आईफोन वाली रिंगटोन सेट हो चुकी है। आप लोगों ने खुद सुना, मैंने अपने दूसरे फ़ोन से इस वाले फ़ोन पे कॉल किया था और आप लोगों ने आईफोन वाली रिंगटोन सुनी थी। तो फ्रेंड्स, बस यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आपको कुछ कहना हो, बताना हो या किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।